बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अक्सर औक़ात किसी भी 70 सीसी बाइक के इंजन से अचानक से टाइमिंग चेन की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। जब आप किसी भी मैकेनिक के पास जाते हैं तो वो आपको यही कहता है कि इसकी टाइमिंग चेन रिप्लेस होगी, लेकिन सभी बाइक्स के साथ ये सीन नहीं होता। कुछ बाइक्स का टेंशनर रॉड ख़राब हो जाता है, जो अभी आप देख रहे हैं। इसकी वजह से टाइमिंग चेन आवाज़ करना शुरू कर देती है। हालांकि टाइमिंग चेन ठीक होती है, सिर्फ टेंशनर रॉड प्रेशर सही तरह नहीं बना रहा होता है, जिसकी वजह से टाइमिंग चेन की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। अगर आप टेंशनर रॉड न्यू डाल दें तो आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इंजन से टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं क्रॉनलीफॉन का टेंशनर रॉड हम यूज़ कर रहे हैं। अभी इसको भी हम टेस्ट कर लेते हैं। फिट करने से पहले इसके अंदर पेट्रोल डालकर आप टेस्ट कर सकते हैं। अगर पेट्रोल बिल्कुल नीचे निकल जाए, सारा ख़त्म हो जाए फ़ौरन से, तो टेंशनर रॉड ख़राब है, प्रेशर नहीं बनाएगा। अगर जो पेट्रोल ठहर जाए तो फिर आप उसी टेंशनर रॉड को यूज़ कर सकते हैं। तो इसका टेंशनर रॉड हमने रिप्लेस करके इसके नट को अच्छी तरह टाइट करके दोबारा से हमने चेक करना है क्या दोबारा सेम वैसी ही आवाज़ होगी या नहीं। सिर्फ 100-120 रुपये का टेंशनर रॉड अगर आप डलवा लेते हैं तो टाइमिंग चेन डलवाने की आपको ज़रूरत पेश नहीं आएगी। आपने देखा इस इंजन की पहले वाली आवाज़ भी आपने सुनी, अभी की आवाज़ भी आप सुन रहे हैं। इंजन बिल्कुल खामोश हो चुका है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।